बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, यू नेचुरली के साथ मैं हाज़िर खिदमत हूँ। जी तो व्यूवर्स, मैं आज आपको सिखाने जा रही हूँ मटन सूप। इतना इजी वे है सूप बनाने का। विदिन 20 to 30 मिनट्स में इंशाल्लाह ये रेडी हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मटन सूप के लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए होंगे वो वाइट जो है सिरका है, सोया सॉस है, रेड कैरेट्स, ये ऑलमोस्ट 2 हैं, 2 कैरेट्स हैं, एक शिमला मिर्च नॉर्मल साइज़ की, कॉर्न्स हैं, कैबेज, 2 अंडे, ये मैंने देसी अंडे लिए हैं, आप फार्मी भी ले सकते हैं, 1 पाव तकरीबन मटर है, काली मिर्च और नमक, मटन की यानी छोटी गोश्त के कुछ पीस, लीमू, सब्ज़ मिर्च और लहसुन की जवें। जी तो स्टार्ट करते जी तो व्यूवर्स, मटन को हम पहले प्रेशर लगा लेंगे 15 से 20 मिनट्स के लिए। इसमें हमने 3-4 जवे लिए हैं लहसुन के। तो स्टार्ट करते हैं। इसमें मैं 1 जग के करीब पानी डाल दूँगी। पानी कम या ज़्यादा बाद में भी ले सकते हैं, अगर मसला होता है कि कम है पानी तो नो इशू। 1 स्पून इसमें सॉल्ट ऐड कर देंगे और इसको प्रेशर लगा देंगे 20 से 25 मिनट के लिए। ये देखिए जी फ्रेंड्स, ये यखनी इसकी मैंने निकाल ली है और जो लहसुन की जवे से थे वो मैंने इससे अलग कर लिए हैं, और ये मटन के मैंने रेशे बना लिए, ये भी इस यखनी में ऐड कर देंगे इस तरीके से। साथ ही हमने इसमें जो बॉईल करके रखे हैं कॉर्न, तकरीबन 1 प्याली, वो भी ऐड कर देंगे। और अब इसको हम कुछ देर के लिए पकाएंगे, 5 से 7 मिनट्स जी और पकेगा। साथ ही इसमें हम 1 स्पून और जो है सॉल्ट ऐड कर देते हैं। आप जनाब इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली नमक और मिर्च ऐड कर सकते हैं। ये देखिए जी फ्रेंड्स, इस तरह से आप यकीन जानिए ये सर्दियों में इतनी अच्छी है, फ्लू के लिए, नज़ला ज़ुकाम खांसी के लिए हेल्दी एंड एनर्जेटिक है। इसको ज़रूर ट्राई करिएगा आप। ये देखिए जी व्यूवर्स, ये मैंने चॉप की है गाजर, ये 2 गाजरें हैं नॉर्मल से साइज़ की, इस शेप में। ये हम इसमें ऐड कर देंगे। अच्छा तो फ्रेंड्स, इसमें हम नॉर्मल सा नमक ऐड करेंगे, क्योंकि नमक और काली मिर्च तो इसमें डलनी है, तो वो बाद में भी ऐड हो सकती है, क्योंकि विनेगर में भी ऑलरेडी वो सॉल्टेड होता है। और साथ में चाइनीज़ नमक ऐड करने की इसमें आपको कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप जानते हैं कि वो बैन है, तो यकीनन कोई वजह है तो उसको बैन किया गया है। जी तो अब इसमें 1 प्याली मटर की डाल देंगे। ये चीज़ें इसी में बॉईल हो जाएंगी, अलग अलग से बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है। जी तो व्यूअर्स, अब इसमें ब्लैक चिली पाउडर डाल देंगे। जी तो ब्लैक चिली पाउडर डालने के बाद हम इसको थोड़ी देर के लिए स्टीम पे रखेंगे, 6 से 7 मिनट्स के लिए। जी तो व्यूअर्स, दम पे रखा हुआ है मैंने, स्टीम पे रखा हुआ है मैंने सूप को, लेकिन इसमें हम जो ये कैबेज है ना, ये और जो मैंने चॉप की हुई है, ये देखिए जनाब, शिमला मिर्च, इसको अभी नहीं ऐड करेंगे क्योंकि ये ज़्यादा घुल मिल जाएगी। ये सबसे लास्ट में ऐड करते हैं वेजिटेबल्स में से। जी तो फ्रेंड्स, जो मैंने वेजिटेबल इस सूप में डाली थी वो सब गल चुकी है। अब हम इसमें बंद गोभी डाल देंगे और साथ ही जनाब इसमें शिमला मिर्च भी ऐड कर देंगे हम।
देखिए जनाब, माशाल्लाह इसके कितने प्यारे कलर्स लग रहे हैं ना, ये जो वेजिटेबल हमने इसमें ऐड की है। जी तो मुझे इसमें काली मिर्च पाउडर थोड़ा कम लगा है, मैं और थोड़ा और ऐड करूँगी। मैं ऑलमोस्ट हाफ़ टेबल स्पून और ऐड कर रही हूँ इसमें काली मिर्च पाउडर। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली इसमें नमक और काली मिर्च ऐड कर सकते हैं। जी तो जनाब, अब मैं इसमें एग ऐड करूँगी। देखिए जी, एग हमने 2 पार्ट्स में डिवाइड करके डालना है। एक दफ़ा मैंने डाल दिया, आप फ़ौरन से इसको नहीं हिलाएं, अगर तो आप इसके थोड़े से भरे पीस चाहते हैं। जी ठीक है, अब हिला देते हैं। ये देखिए जी जनाब, एक दफ़ा मैंने हिला लिया, मैंने तेज़ आंच रखी हुई है। अब बाकी का जो हाफ एग है वो भी मैं ऐड कर दूँगी। तो बस चंद सेकंड के बाद मैं इसको हिला लूँगी। जी अब देखिए जी तो जनाब, इसमें 3 से 4 चम्मच जो है मैं सोया सॉस ऐड कर दूँगी और सोया सॉस से तकरीबन डबल जो है इसमें सफ़ेद सिरका ऐड कर दूँगी। जी तो फ्रेंड्स, आप पता है क्या कीजिएगा, आप जब सोया सॉस और सिरका ऐड कर लें तो तब एक मरतबा इसको टेस्ट करिएगा कि इसके टेस्ट परफेक्ट आ रहा है। अगर आपको इसमें फ़र्क लगे तो फिर आप थोड़ा सा जो है सफ़ेद सिरका और ऐड कर लीजिएगा। जी तो व्यूअर्स, ऑलमोस्ट हाफ़ प्याली जो है मैंने कॉर्नफ्लोर ली है, इसमें मैं पानी ऐड करूँगी नॉर्मल सी मिकदार में। इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी मैं। ये देखिए जी फ्रेंड्स, इसको अच्छे से पानी में घोल लेंगे इस तरीके से। गुठलियाँ नहीं बनी हुई होनी चाहिए, बिल्कुल स्मूथ होना चाहिए इस तरह से। जी तो व्यूवर्स, साथ साथ हम इसको डालते जाएंगे कॉर्नफ्लावर को, इसमें साथ साथ हम हिलाते जाएंगे ताकि गुठलियाँ ना बन जाए। ये देखिए जी, इस तरीके से। ये देखिए जी व्यूवर्स, कॉर्नफ्लावर ऐड करने के बाद कितना प्यारा कलर आ गया। ये देखिए जी इसकी थिकनेस। अगर आप इससे भी थोड़ा गाढ़ा पसंद करते हैं तो आप थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर और भर डालेंगे, यानी आप उसकी मिकदार में थोड़ा सा इजाफा कर लेंगे। जब आपने कॉर्नफ्लावर ऐड कर देना तो फिर आपने तेज़ आंच पे नहीं इसको पकाना, चंद मिनट्स के लिए सिर्फ इसको हम हल्की सी आंच पे बनाएंगे। देखिए जी फ्रेंड्स, हमारा सूप रेडी है। मैं इसको डिश आउट करके आपको दिखाती हूँ इसकी फ़ाइनल लुक। मैंने इसको बहुत ज़्यादा गाढ़ा इसलिए नहीं किया क्योंकि इसमें ऑलरेडी बहुत सारी वेजिटेबल ऐड्स थी, तो फिर बहुत ज़्यादा थिक जो है मुझे नहीं पसंद। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली इसमें कॉर्नफ्लावर ऐड कर सकते हैं। जी तो व्यूवर्स, इससे पहले कि मैं सूप की फ़ाइनल लुक दिखाऊं, मैं आपको पहले बता देती हूँ कि ये सॉस हम किस तरह से यूज़ करेंगे। आप रेड चिली सॉस, विनेगर और सोया सॉस तो यूज़ कर ही सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ मैं आपको एक और सॉस बनाना सिखाती हूँ। ये मैंने चॉप कर ली है ग्रीन चिली। अब इसमें आप विनेगर ऐड कर लेंगे इस तरह से। जी तो ये एक आपकी अलग से सॉस बन गई है। ये देखिए जी तो व्यूवर्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।
फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।